नमस्कार दोस्तों अक्सर बहुत से साथी हैं जिनको खर्राटे की दिक्कत रहती है। अक्सर नाक बजता रहता है और अगल बगल वाले सोने में डिस्टर्ब हो जाते हैं और अगल बगल सोने वाले उठ के बैठ जाया करते हैं। अगर आपको शर्मिंदगी महसूस हो रही है, आप कहीं समाज में जा नहीं पा रहे हो, समाज में सो नहीं पा रहे हो, तो दोस्तों निश्चित रूप से होम्योपैथिक दवाइयों का इस्तेमाल करो जो आपके खर्राटे की प्रॉब्लम को जड़ से खत्म कर देगी। दोस्तों ऐसे में एक मेडिसिन आती है जिसका नाम है संगुनेरिया नाइट्रिक। दोस्तों संगुनेरिया नाइट्रिक हाइपरटेंशन की दवा को दो बुद्धि दिन में 3 बार लेते हैं तो जो खर्राटे की परेशानियां हैं, खर्राटे की जो दिक्कतें हैं आपके साथ, वो धीरे धीरे कम होने लगेंगी। लेकिन ये प्रॉब्लम आपकी जड़ से नहीं जा रही है तो आप हमारे दिए हुए नंबर पर बात करें, हम आपकी प्रॉब्लम को जड़ से खत्म करेंगे।